आज मैं बना रही हूँ गेहूं के आटे के सत्तू। एक बड़ा बाउल गेहूं लिए हैं जिनको अच्छे से साफ करके रखा है। 2-3 पानी से अच्छे से धो लेते हैं। अच्छे से धो लिया है। अब इनको एक कपड़े पे सुखा देते हैं ताकि इनका पानी अच्छे से सूख जाए। और गेहूं अच्छे से सूख गए हैं। अब इनको सेक लेते हैं इनका कलर चेंज होने तक। अच्छे से सेक के ठंडा कर लिया है। मिक्सर जार के अंदर अच्छे से पीस लेते हैं। पीस के आटे को अच्छे से छान लेते हैं। और अब एक कढ़ाई ली है जिसके अंदर आटे को डाल दिया है। 1 चम्मच घी डाल देते हैं। घी डाल के इनको 5 मिनट के लिए भून लेते हैं। 1 कटोरी मावा था वो भी इसमें डाल दिया है। भून के अच्छे से ठंडा करके इसमें 1 कटोरी शक्कर डाल दी है। और अब इसका सातू बना के तैयार कर लेते हैं। और सातू बनकर तैयार हो गए हैं। अब इनको ऊपर से थोड़ा सा सजा देते हैं। और ये सातू बनकर तैयार हो गए। आप भी इंजॉय कर सकते हो तीज पे। बाय बाय।